Assalam class 7, this is Khalid Saleem. I hope that all of you are well. We have finished our first chapter of the first, that is included in our first time syllabus. And I hope that you have developed a good understanding of that chapter and you're also learning the words, meaning, sentences and also the question answers of that chapter. So today, inshallah, we are going to begin with our second chapter. The name of this chapter is Black Beauty. And it's related to horses. So let's start with the reading of this chapter. But before we begin, we would start with the words to know section first. So the first word that we, this is the list of the words that we would be having in this chapter. So it's always better that we know them first. So the first word is circumstance. Circumstance का मतलब होता है a particular incident or happening, मतलब कोई भी ऐसे हालात, कोई ऐसा वाक्या, ठीक है, उसको हम circumstance कहते हैं. It's a noun, ठीक है. For example, आप कह सकते हैं you can make a sentence of circumstance like this. It was a very violent circumstance भी कह सकते हैं, ठीक है, और you can say the circumstances nowadays are not safe, ठीक है, आजकल के हालात जो हैं वो safe नहीं हैं, so you can make words like this. अच्छा, colt, it is a young male horse. Colt यहाँ पे word use होगा, so it's for a young male horse, okay. So it's a noun. So you can say, you know, we bought a new colt for our farm. क्या आपने एक young male horse जो है अपने farm house के लिए जो था वो खरीदा है. Okay, another word is pricked. Pricked यहाँ पे as a verb है and इसके दो meanings होते हैं. एक तो ये होता है कि आप किसी चीज़ को prick करते हैं, आप किसी चीज़ को चूंटी काटते हैं, ठीक है, that is also known as pricked. But here in this lesson, the word pricked has been used to cause to stand or and point upwards. It's basically used for ears. Okay, for example, prick. For example, if you are listening to some person, to some person's talk, you know, while you're hiding, and you come across some news that is very interesting, so it would actually prick your ears. Okay, so आपके कान जो हैं वो खड़े हो जाएंगे. Okay, the other word is stag. Stag is used for male deer. ठीक है, an adult male deer. ये हिरन जो आपका deer है उसके लिए इस्तेमाल होता है stag word. It's a noun. The scent, it's also a noun. It's as a, इसमें as an use किया गया है the trail of a hunted animal. कि अगर आप किसी चीज़ का शिकार कर रहे हैं, ठीक है, especially if you are out with hounds and you are out with dogs, शिकारी जिसे कुत्ते हम कहते हैं, अगर आप उनके साथ हैं एंड इफ़ यू आर ट्राइंग टू कैच सम रैबिट और समथिंग यू नो फॉर द पर्पज ऑफ हंटिंग, सो इफ दे कम अक्रॉस द यू नो सेंट ऑफ दैट थिंग, सो दे वुड एक्चुअली रन आफ्टर इट. तो ये एज अ नाउन है. वाइन, टू मेक अ लॉन्ग हाई पिच साउंड एज इफ इन पेन. वाइन का मतलब होता है कि एक बहुत it's a verb and आप ये कह सकते हैं as a noun भी इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है. The horse whined भी कह सकते हैं. It produced a very high pitch sound, you can say in other words, okay. And in other words you can say the whine of the horse was very ridiculous, कि उसकी जो horse की लॉन्ग पिच्ड वॉइस थी वो बहुत ज़्यादा रिडिकुलस थी, बहुत ज़्यादा अजीब थी, ठीक है. स्ट्रेंज भी यू कैन यूज़ द वर्ड. सो यहाँ पे जो है वाइन वर्ब भी हो सकता है, नाउन भी हो सकता है. इट डिपेंड्स ऑन हाउ यू यूज़ द वर्ड एक्चुअली. सो लेट्स स्टार्ट. दिस एक्सर्प्ट इज टेकिंग फ्रॉम द नॉवल ब्लैक ब्यूटी बाय एना सिविल. तो ये जो हिस्सा है, ये जो आप पढ़ने जा रहे हैं, दिस होल पेज एंड द पेज आफ्टर इट, इट्स टेकन फ्रॉम द स्टोरी फ्रॉम द नावल ब्लैक ब्यूटी. तो उसका एक छोटा सा पार्ट है, ठीक है, एक हिस्सा लिया इन्होंने. दैट हैज़ बिन रिटन बाय एना सीवल. शी वॉज बॉर्न इन 1820 एंड डाइड इन 1878. ओके, द स्टोरी इज़ अबाउट अ हॉर्स एंड यू विल सी फ्रॉम दिस शॉर्ट पीस दैट द स्टोरी इज़ टोल्ड बाय अ
हॉर्स, तो ये स्टोरी हॉर्सेस के बारे में है, और ये स्टोरी का जो नरेटर है इस स्टोरी को डिस्क्राइब करने वाला, दैट इज़ ऑल्सो अ हॉर्स. ओके, दिस पर्टिकुलर पैसेज डील्स विद द क्वेश्चन ऑफ ब्लड स्पोर्ट. तो ये जो पैसेज है ये डील करता है एक इशू पे. इशू क्या है आपका? ब्लड स्पोर्ट पे. फॉर एग्जांपल, यू माइट हैव हर्ड इन पाकिस्तान दैट यू नो पीपल मेक कॉक्स कॉकरेल्स फाइट अमंग ईच अदर, के लोग जो है वो मुर्गों की लड़ाइयाँ करवाते हैं. ठीक है, ये ब्लड स्पोर्ट ही है ना आपका, एक खेल है, एक तमाशा है. और दूसरा ये होता है कि फॉर एग्जांपल इफ़ यू आर हंटिंग समथिंग, अगर आप शिकार कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल कोई रैबिट है, आप घोड़े पे बैठे हैं और आप उसका शिकार कर रहे हैं, तो दैट वुड ऑल्सो बी कंसिडर्ड एज अ ब्लड स्पोर्ट. विच इज़ हंटिंग वाइल्ड एनिमल्स एज अ स्पोर्ट. फॉर एग्जांपल इफ़ यू आर इवन ट्राइंग टू किल अ लायन जस्ट फॉर प्लेजर, जस्ट फॉर स्पोर्ट, देन इट इज़ ऑल्सो नोन एज अ ब्लड स्पोर्ट. ओके, इवन टूडे दिस इज़ अ सब्जेक्ट ऑन विच द पब्लिक इज मच डिवाइडेड. तो अभी तक जो है ये ऐसा एक इंटेंस इशू है, एक ऐसा इंटेंस मामला है जिसमें अवाम जो है, लोग जो हैं, उनके ओपिनियंस, उनकी राय जो है वो डिवाइडेड है, वो डिफरेंट है. सम माइट से यू नो ब्लड स्पोर्ट इज़ फाइन, इट्स फॉर फन, पीपल शुड बी अलाउड टू हंट वाइल्ड एनिमल्स, वाइल अदर्स माइट से यू नो इट्स अ वेरी क्रूल एक्ट, दिस इज़ नो नीड ऑफ हंटिंग एनिमल्स जस्ट फॉर योर प्लेजर एंड रिलैक्सेशन. So it's a story that has been narrated by a horse, and it's a story about horses as well. And the primary issue that is highlighted in this passage, that is from the novel Black Beauty, written by Anna Sewell, the issue of blood sport has been highlighted. Okay, now let's read it. Before I was, let me just zoom it a bit. Okay. Before I was 2 years old, a circumstance happened which I have never forgotten. तो दो साल से कहते हैं, मैं घोड़ा बता रहा है यहाँ पे कि मैं दो साल का भी नहीं था, तो एक इंसिडेंट हुआ, एक वाकया हुआ जो मैं कभी भी भूल नहीं पाया. ओके, इट वॉज अर्ली इन द स्प्रिंग. तो ये बहार, ये जो टाइम था इस वाक्य का, ये एक अर्ली स्प्रिंग था, मतलब शुरू बहार के शुरू में. देर हैड बीन अ लिटिल फ्रॉस्ट इन द नाइट. तो द वेदर वॉज क्वाइट कोल्ड एक्चुअली, और फ्रॉस्ट कहते हैं बर्फ़ को हम लोग. ठीक है, थोड़ी बहुत बर्फ़ वगैरह भी थी नाइट के अंदर. एंड अ लाइट मिस्ट स्टिल हंग ओवर द वुड्स एंड मेडोज. तो उस वक्त क्या था कि हल्की सी मिस्ट, हम कहते हैं फॉग को इन अदर वर्ड्स. ठीक है, मिस्ट को आप फॉग भी कह सकते हैं. तो वो जो थी दरख्तों पे और जंगलों में वो छाई हुई थी. एंड मेडोज, मेडोज इज बेसिकली अ फील्ड दैट हैज़ ग्रास ऑन इट. उसके पास जो फील्ड होती है, जो खेत होता है, उसके ऊपर घास ही घास होती है, ओपन ग्राउंड होता है, दैट इज़ नोन एज मेडोज. ओके, आई एंड द अदर कॉल्स वर फीडिंग एट द लोअर पार्ट ऑफ द फील्ड व्हेन वी हर्ड क्वाइट इन द डिस्टेंस व्हाट साउंडेड लाइक द क्राई ऑफ टॉक्स. तो ये और दूसरे जो कॉल्स थे, दूसरे मेल हॉर्सेस जो थे, वो इस जो मेडो था उस पे, उसके लोअर पार्ट पे जो थे वो फीड कर रहे थे, खा पी रहे थे. जब उन्होंने सुना के थोड़े से फासले पे कि उनको ऐसे लगा जैसे कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें वगैरह आ रही हैं. ठीक है, द ओल्डेस्ट ऑफ द कॉल्स रेसेस है. तो उन कॉल्स में, उन यंग मेल हॉर्सेस में जो सबसे ओल्डेस्ट था, सबसे बड़ा था, प्रिक्ड अप हिज ईयर्स, उसने अपने कान खड़े किए एंड सेड देयर आर द हाउंड्स. तो वहाँ पे जो है हाउंड्स हैं, हाउंड्स का मतलब होता है जो शिकारी कुत्ते होते हैं. ठीक है, एंड इमीडिएटली कैंटर्ड ऑफ. कैंटर्ड ऑफ का मतलब होता है इट्स रिलेटेड टू अ हॉर्स और अ राइडर, जहाँ पे हॉर्स जो है वो मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह. ठीक है, सो द हॉर्सेस दे डिड व्हाट, दे कैंटर्ड ऑफ, दे मूव्ड फॉलोड बाय द रेस्ट. ओके, द जो हॉर्स था एक्चुअली, वो एक हॉर्स था, वो मूव ऑफ हुआ, फिर क्या हुआ, उसको देखा देखी हम सारे उसके पीछे चल पड़े, वी फॉलोड बाय द रेस्ट ऑफ अस. ओके, टू द अपर पार्ट ऑफ द फील्ड. तो जो अपर पार्ट था फील्ड का, खेत का, हम उधर जाके खड़े हो गए. वेयर वी कुड लुक ओवर द हैज, और हम लोग जहाँ पे, हैज का मतलब होता है जो प्लांट्स वगैरह मतलब ग्रो कर रहे होते हैं उनको हैज कहते हैं. एंड सी सेवरल फील्ड्स बियॉन्ड, और फिर हम दूर से देख सकते थे बहुत ज़्यादा, और दूसरे खेत भी. माई मदर एंड एन ओल्ड राइड, ओके, माई मदर एंड एन ओल्ड राइडिंग हॉर्स ऑफ आवर मास्टर्स वर ऑल्सो स्टैंडिंग नियर एंड सीम टू नो ऑल अबाउट इट. तो क्या हुआ, जब इन यंग कॉल्स के साथ, इस कॉल्ड की, इस पर्टिकुलर कॉल्ड की मदर भी थी, और वो उसके एक उनके जो मास्टर था इन हॉर्सेस का, वो जो मास्टर जिस घोड़े पर बैठता था, वो घोड़ा भी वहाँ मौजूद था,
और वो भी काफ़ी नज़दीक इन सब के खड़े हुए थे, और उनको पता था कि ऐसे उनको महसूस होता था, अपीयर होता था इनको इन अदर कॉल्स को, जैसे इनको इन सारी चीज़ों का पहले से ही पता है। ओके, दे हैव फाउंड अ हेयर, सेड माई मदर, एंड इफ दे कम दिस वे वी शैल सी द हंट। हेयर को कहते हैं बेसिकली, इट्स टाइप ऑफ अ रैबिट, जिसके बड़े बड़े कान होते हैं, जस्ट लाइक अ रैबिट आप कहते हैं इसको, ठीक है। तो वो यही कह रहे थे कि ये इन शिकारी कुत्तों को जो है ये हेयर मिल गया है, एंड अगर ये इस रास्ते में आएंगे तो हम इनका शिकार भी देख पाएंगे। ओके, एंड सून द डॉग्स वर ऑल टेयरिंग डाउन द फील्ड ऑफ अ यंग वीट नेक्स्ट टू आवर्स। फिर क्या हुआ, थोड़े अरसे में जल्द ही जो है वो कुत्ते जो थे वो भागते भागते आए, और इनके साथ जो थी गंदम की का खेत या फील्ड आप कहते हैं, तो वहाँ पे वो भागते भागते आए। आई नेवर हर्ड सच अ नॉइज़ एज दे मेड। तो स्कॉट ने कभी भी जो है उन डॉग्स की कभी भी इस तरह की आवाज़ नहीं सुनी थी। डिड नॉट बार्क नॉर हाउल नॉर वाइन बट कैप्ट ऑन अ यो यू ओ ओ यो यो एट द टॉप ऑफ देयर वॉइस। तो उसने इनको भोंकते हुए नहीं देखा, ना ही कोई हाउल करते हुए, हाउल का मतलब भी होता है चीखते हुए या फिर वाइन करते हुए, कि वो भी एक हाई पिच साउंड ही होती है, ठीक है। लेकिन वो वॉइस उनकी हाउंड्स की बहुत ही डिफरेंट थी। ओके, आफ्टर देम केम अ नंबर ऑफ मैन ऑन हॉर्सबैक। तो उनके पीछे पीछे क्या हुआ कि लोग जो थे वो घोड़े पे बैठे हुए आए, सम ऑफ देम इन ग्रीन कोट्स। ओके, और कुछ जो बंदे थे उन्होंने ग्रीन कोट्स पहने हुए थे। ऑल गैलपिंग एज फास्ट एज दे कुड। गैलपिंग का मतलब होता है इट्स एसोसिएटेड विद द मूवमेंट ऑफ द हॉर्स। इफ़ द हॉर्स इज मूविंग वेरी फास्ट एंड इन विच ऑल द फोर लेग्स ऑफ द हॉर्स इज मूविंग ऑल द फोर लेग्स ऑफ द हॉर्स आर मूविंग वेरी फास्ट देन इट्स दिस मूवमेंट इज नोन एज गैलपिंग, ठीक है। सो दीज हॉर्समैन दे वर गैलपिंग देयर हॉर्सेज वेरी फास्ट एज दे कुड। ओके, द ओल्ड हॉर्सेज स्नॉटेड एंड लुक्ड ईगरली आफ्टर दैम। ओके, द ओल्ड हॉर्सेज का मतलब उसकी मदर और उसका जो दूसरा एक हॉर्स खड़ा हुआ था उस कॉल्ड का, तो उन्होंने स्नॉट किया। स्नॉट का मतलब होता है कि अपने नाक से जो है वो ज़ोर से आवाज़ निकालना, या अपने नाक को ज़ोर से जो है वो उसमें से हवा निकालना। एंड लुक्ड ईगरली आफ्टर दैम, मतलब उन लोगों को, ईगरली का मतलब होता है इन अ वेरी इंटरेस्टिंग मैनर, बड़े एक इंटरेस्ट के साथ जो था वो उनको देख रहा था। एंड वी यंग कॉल्स वॉन्टेड टू बी गैलपिंग विद दैम, और हम लोग चाह रहे थे। ओके सॉरी, दीज ओल्ड हॉर्सेज आर द हॉर्सेज दैट द मैन वर राइडिंग। ओके, तो ये हॉर्सेज जो थे वो स्नॉट कर रहे थे और वो देख रहे थे आगे कि कहाँ पर हमने जाना है, और ये जो यंग कॉल्स थे ये भी चाह रहे थे कि ये जो आदमी जो हॉर्सेस चला रहे थे, गैलप कर रहे थे, उनके साथ ये भी ज्वाइन करें। बट दे वर सून अवे इन द फील्ड्स लोअर डाउन, लेकिन जल्द ही वो वहाँ से गुजर के हॉर्सेस। हियर इट सीम्ड एज इफ दे हैव कम टू अ स्टैंड, और ऐसे लगा कि जैसे कि हॉर्सेस यहाँ पे आके रुक गए हैं। द डॉग्स लेट ऑफ पार्किंग एंड रैन अबाउट एवरी वे विद देयर नोजेस टू द ग्राउंड। तो क्या हुआ कि कुत्ते जो थे वो वहाँ से हटे और वो बाग कर रहे थे, भोंक रहे थे और इधर उधर भाग रहे थे हर जगह, और कुत्तों के जो नाक थे वो क्या था, ज़मीन की तरफ अटैच थे, ठीक है। सो द डॉग्स दे वर ट्राइंग टू गेट अ विफ ऑफ अ स्मेल ऑफ देयर प्रे। ओके, दे हैव लॉस्ट द सेंट सेट द ओल्ड हॉर्स, परहैप्स द हेयर विल गेट ऑफ। अब जो ओल्ड हॉर्स उसकी मदर के साथ था, तो वो ये बता रहा था इन कॉल्स को कि ऐसा लगता है कि इन डॉग्स को जो है उसकी खुशबू जो है वो सेंट उसकी नहीं आ रही उस हंटेड एनिमल की, और ऐसा लगता है कि जैसे वो ये हेयर जो है ये ईजिली एस्केप कर जाए। गेट ऑफ का मतलब यही है कि एस्केप कर जाना, भाग जाना वहाँ से, ठीक है। व्हाट हेयर, आई सेड, और मैंने कहा कि कौन सा रैबिट। ओ आई डोंट नो व्हाट हेयर, लाइकली इनफ इट मे बी वन ऑफ आवर ओन हेयर्स आउट ऑफ द वुड। अब वो कहता है कि मुझे नहीं पता कि कौन सा हेयर है, हो सकता है कि जो हमारे इर्द गिर्द के जो जंगल हैं या वुड्स हैं इनमें जो हेयर होते हैं ये वो हो। एनी हेयर दे कैन फाइंड विल डू फॉर द डॉग्स, तो कोई भी इनको मिल जाए तो वो इन डॉग्स के लिए इनफ है। एंड दे वुड हंट डैट हेयर एंड मैन टू रन आफ्टर। सो दे वर नॉट इंटरेस्टेड कि हेयर कहाँ से आया है, किसी दूसरे इलाके से आया है, रादर दे वर इंटरेस्टेड कोई भी उनको रैबिट अगर मिल जाता उन डॉग्स को या उन लोगों को, तो उन्होंने उस हेयर का जो है वो शिकार करना था। एंड बिफोर लॉन्ग एंड कुछ ही अरसे में, ओके, एंड बिफोर लॉन्ग बिगेन देयर यो यो अगेन। तो डॉग्स ने क्या किया कि उन्होंने अपना दोबारा से वो स्टार्ट कर लिया
हंटिंग मोड के अंदर आ गए वो दोबारा, एंड बैक दे केम ऑल टुगेदर एट फुल स्पीड, और दोबारा वो सारे इकट्ठे हो गए फुल स्पीड पे, मेकिंग स्ट्रेट फॉर अवर मेडो एट द पार्ट वेयर द हाई बैंक एंड हैच ओवरहैंग द ब्रोक। तो वो बेसिकली उस जगह पे आना चाह रहे थे जहाँ पे ये एक्चुअली यंग कॉर्ड्स जो थे ये दे वर ग्रेजिंग द फील्ड्स ऑफ द मेडो, और उस पार्ट की तरफ आ रहे थे जहाँ पे एक अच्छा ब्रुक का मतलब यहाँ पे जो है एक स्मॉल रिवर होता है, एक छोटी सी आप ये कहते हैं कि वादी कोई वहाँ से कोई चीज़ गुजर रही हो पानी की, ठीक है। तो वो उस जगह पे आए जहाँ पे हाई बैंक था, ऊंची जगह थी और हैच था जो कि बेसिकली इस स्मॉल रिवर के बेसिकली बिल्कुल साथ ही था, ठीक है। सो दीज डॉग्स दे केम रनिंग टूवर्ड्स दैट प्लेस बिकॉज दे एक्चुअली स्मेल्ड दैट सम हेयर वॉज एक्चुअली हाइडिंग एट दैट स्पॉट। ओके सो आई गेस टुडेज लेक्चर इज इनफ एंड व्हाट यू हैव टू डू इज द वर्ड्स टू नो सेक्शन, यू नीड टू राइट द वर्ड्स मीनिंग्स ऑफ दोज वर्ड्स, ओके। And inshallah when we are done with the reading of the entire chapter, which would be done in our next lecture, I would ask you to make meanings, okay? So hope that you are completing your work neatly on your copies, because as soon as the schools would reopen, then I shall be checking your copies. So take care, Allah Hafiz.